हेलो दोस्तों, SK इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों अच्छे ही रहोगे। दोस्तों क्या होता है, लोकल एम्पलीफायर जो होते हैं हमारे 3055 के, उसमें क्या होता है, उसको तो इजी होता है रिपेयर करना। लेकिन दोस्तों ये कंपनी से जो बने होते हैं इसमें थोड़ा सा डिज़ाइन अलग होता है, लेकिन होता तो वही है, बस थोड़ा सा समझने में हिसाब होता है। इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है, एक तो इसकी वॉइस डायरेक्ट हो रही है, मतलब कोई कंट्रोल नहीं हो रही। बैलेंस वाले से थोड़ा बहुत एडजस्ट हो रहा है, वरना बाकी दोस्तों बिल्कुल जीरो भी कर देते हैं ना वोल्टेज, मतलब वॉल्यूम, तो वॉल्यूम फिर भी इसमें आवाज़ आ रही है। तो देखिए मैंने यहाँ पे स्पीकर ये वाला कनेक्ट करके रखा है, और दोस्तों इसमें यहाँ पर जो है ना एम्पलीफायर मैंने अब ऑन करूँगा, फिर आपको दिखाऊँगा, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, अब मैं कैमरे को सेट करता हूँ, अभी आपको पूरे अच्छी तरह से दिखाता हूँ। इसमें देखिए मैंने सेट को ऑन किया। इसके अंदर किसी ने पहले FM लगा रखा है, मतलब जो डिजिटल कार्ड होता था पहले, नॉर्मल आया करता था खाली FM, वो लगा रखा है। अब देखिए कोई साउंड नहीं है। जैसे ही हम CD पे, मतलब CD वाला बटन दबाएंगे, उसने CD से सिस्टम कर रखा है इसका कि भाई CD से दबाएंगे तो अपने आप ही इसका जो है वो कार्ड चल जाएगा। तो देखिए जैसे मैं ये बटन प्रेस कर रहा हूँ, देखिए ये देखिए कम फुल भी कर ली, कम भी कर ली, बिल्कुल ये देखिए बैलेंस से काम कर रहा है थोड़ा बहुत, पर लेकिन बिल्कुल जीरो नहीं हो पा रही आवाज़। तो उसका रीज़न क्या होगा अभी देखेंगे। ये देखिए यहाँ पे बास टेबल तो सही है इसके, ये बास टेबल है, ये बिल्कुल क्लियर काम कर रहे हैं, लेकिन जो मेन वॉल्यूम है वो दिखने में फिजिकली एकदम सही दिख रहा है, टूट भी नहीं रहा है, लेकिन दोस्तों वो काम नहीं कर पा रहा है। एम्पलीफायर के अंदर क्या दिक्कत आ रही है वो देखेंगे अभी खोल के। और कस्टमर ने ये कहा कि भैया इसे नॉर्मल इस तरह से बना दो जो कि हम मोबाइल से बजा सके। इसमें मोबाइल का सिस्टम नहीं है, कि मतलब इसमें मोबाइल से हम जैसे कि कोई कंप्यूटर या सेटअप बॉक्स वगैरह से बजाना हो तो वो भी। तो दोस्तों नॉर्मल एम्पलीफायर से ये बिल्कुल अलग है, इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों वीडियो को लास्ट तक बने रहें। और हमारे चैनल पे जो बंदे नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि इंडियन चैनल है। और जो हमारे फेसबुक पेज पे नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों फॉलो एंड सब्सक्राइब जरूर करना। तो देखिए दोस्तों सेट हमने खोल लिया, आप देख सकते हो। एक तरफ आपका सप्लाई सेक्शन, एम्पलीफायर सेक्शन, और दोस्तों इसमें ड्राइव सेक्शन का अलग सिस्टम है, और ऑडियो बोर्ड का सिस्टम अलग है। ये ऑडियो बोर्ड है जितना मैंने हाथ रखा है, और यहाँ पे अपना एम्पलीफायर। और ये जो हो गया दोस्तों प्री एम्प, जैसे कि कोई ऑडियो के लिए थोड़ा सा फिल्ट्रेशन करने के लिए लगा दिया जाता है, और ये हमारा कार्ड लगा हुआ है, ठीक है। अब इसमें समझना कैसे है, कैसे कैसे हमें काम करना, थोड़ा ध्यान से देखना। सबसे पहले तो ये उसने कस्टमर ने कहा कि इस कार्ड को बंद कर दीजिए, मेरा इससे कब काम नहीं है, USB का मुझे नहीं क्या करना, या तो फ़ोन से या ब्लूटूथ से। ब्लूटूथ उसके पास एक्सटर्नल है, जैसे एक बॉक्स में लगा दिया जाता है, उससे आउटपुट मिल जाती है इस तरह से, जो मैंने एक बार अपने चैनल पर वीडियो बनाई थी। तो सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, इसका जो वॉल्यूम है उसके टोन को खोलेंगे। हम ये देखेंगे उस पर से कोई तार तो नहीं निकला हुआ है, मतलब जैसे भाई जो हमारा ग्राउंड होता है दोस्तों, मेन वॉल्यूम जो होता है उसका जो ग्राउंड होता है उसी से ही तो माइनस में जाती है वोल्टेज, वो वॉल्यूम। लेकिन दोस्तों यहाँ पे देखिए ग्राउंड वाला जो वायर है वो लगा हुआ है, तो हमारी जो है यहाँ पे वॉल्यूम माइनस में नहीं जा रही है, प्लस ही प्लस हो रही है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इस वॉल्यूम को एक बार चेंज करके देखेंगे, जो कि हमारा 100 के 47 के भी हो सकता है, ठीक है जी। तो जब हमारा वॉल्यूम पे तार भी दोनों दो लगे हों, लेफ्ट राइट, मतलब इनपुट भी और आउटपुट भी और ग्राउंड भी, और तब भी अगर वॉल्यूम दोस्तों हमारा काम नहीं कर रहा हो, तो हमें ये देखना होता है ग्राउंड का तार तो नहीं हटाया कहीं से, जबकि नीचे भी ग्राउंड का तार लगा हुआ है और हमारा ऊपर की तरफ भी। तो हमने क्या किया, इस टोन को निकाल लिया है बाहर। देखिए 20 के, तो हम यही टोन एक नया लेंगे। तो हमने यहाँ पे 20 का ही एक टोन ले लिया, क्योंकि सबसे पहले अगर वॉइस की प्रॉब्लम आ रही है ना, आपको चलते चलते आवाज़ बंदी हो जा रही है बिल्कुल, या मंदी हो जा रही है, खचखराज कर रही है आवाज़ बढ़ाने घटाने में, या कंट्रोल नहीं हो पा रही सही तरह से, तो सबसे पहले आपको दोस्तों वॉल्यूम चेंज करके देखना है, अगर आपके सभी तार लगे हुए हैं। ओके ठीक है जी। ये थोड़ा कंपनी का अच्छी क्वालिटी का एम्पलीफायर है, इसमें थोड़ा सिस्टम अलग है, वो चीज़ मैं अभी बताऊँगा क्या सिस्टम अलग है। देखिए हमने टोन लगा दिया, इसमें वायरिंग सोल्डिंग कर दी है। आप ज़रा से ऑन करके देखते हैं, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ठीक है, ये सुन लीजिए, ये देखिए, ठीक है दोस्तों। ये काम अब करने लगा, हमने नया वॉल्यूम बदला, देखिए अपना काम करने लगा, मंदी तेज करने लगा। तो दोस्तों वॉल्यूम का काम तो हमारा समाप्त हो चुका। अब कस्टमर ने ये कहा है कि भैया इसका कार्ड तो कर दो बंद, और पीछे जो ऑक्स वाली लीड है उससे हमारा मोबाइल का सिस्टम कर दीजिए, जो मोबाइल से या कंप्यूटर वगैरह से बजा सके। वो इसमें सिस्टम अब नहीं है, मतलब वो काम नहीं करता है। तो हम इसके लिए बहुत सिंपल सिस्टम रखेंगे। इसके जो पहले जो दोस्तों आपके RC सॉकेट जो पीछे लगा है उसके सभी तार हटाएंगे,
देखिए आपको बहुत सिंपल तरीके से बताऊंगा जिससे कि आपको दिक्कत ना होने, क्योंकि दोस्तों ये जो तार होते हैं सिलेक्टर स्विच से आते हैं। ओके, आज सिलेक्टर स्विच में हल्की सी गंदगी वगैरह चली जाए तो दोस्तों आवाज़ फटने की समस्या बनती है, और वो उससे बेनिफिट जब भी कुछ नहीं है। तो सेलेक्टर स्विच का अब काम नहीं है, क्योंकि डिजिटल हो गया है सब कुछ। सेलेक्टर स्विच पहले हुआ करता था कि उसे बंद करके वो चलेगा, उसको वो बंद करके चलेगा। अब एक ही फंक्शन में सारे, मतलब एक ही कार्ड में सभी फंक्शन होते हैं। तो हम सेलेक्टर स्विच पे से सभी तारों को हटा लेंगे, इसमें हमें कोई काम नहीं है। अब इसमें सिस्टम क्या है, जैसे हमारा एम्पलीफायर सेक्शन है और ऑडियो सेक्शन अलग है, तो एम्पलीफायर सेक्शन पे मेन वॉल्यूम पे गई जो हमारी ऑडियो, और मेन वॉल्यूम से ऑडियो बोर्ड पे जाएगी, और तब जो ऑडियो बोर्ड से जो हमारी मेन वॉल्यूम पे आएगी वो घूम के जा रही है। मतलब है ना थोड़ा अटपटा। अब कैसे समझ लीजिए, आपने 3055 में देखा होगा सीधा ऑडियो बोर्ड पे मेन वॉल्यूम से कनेक्शन देते हैं और काम करने लग जाता है, लेकिन इसमें दोस्तों डिफरेंट है। वो कैसे, इसमें ऑडियो बोर्ड अलग और मेन एम्पलीफायर सेक्शन अलग। तो इसमें ये है सिस्टम, मतलब ऑडियो बोर्ड और मेन एम्पलीफायर सेक्शन के बीच में वॉल्यूम लगा हुआ है, ठीक है ना। तो दोस्तों इसको पहले हम क्या करेंगे, जो वॉल्यूम से तार गए हुए हैं दो तरह के हैं, एक तो आ रहे हैं एक जा रहे हैं। तो अब यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको क्या है। जो हमारा ये ग्रीन ग्रीन कलर की दो रेजिस्टेंस जो देख रहे हैं, ये हमारा एम्पलीफायर सेक्शन। इसमें क्या होता है, लेफ्ट राइट और ग्राउंड, यहाँ से ऑडियो आएगी। देखिए मैं आपको पिन दिखाता हूँ। देखिए ये मेन वॉल्यूम लग रहा है, ठीक है जी। मेन वॉल्यूम से दो वायर हमारे यहाँ पे मोटे वाले वायर गए हुए हैं, जो कि अर्थिंग के लिए काफ़ी बेस्ट है। यहाँ से लगा हुआ है, सीधा एम्पलीफायर सेक्शन से है, इसमें ऑडियो सेक्शन कोई मतलब नहीं, लेफ्ट राइट और ग्राउंड, ठीक है। अब यहाँ से ही जैसे वॉल्यूम पे गई, वॉल्यूम से तुरंत ही दोस्तों ऑडियो बोर्ड पे गई। जैसे 4440 में होता है दोस्तों, क्या होता है, हम डायरेक्ट जो हमारे कार्ड से जो ऑडियो मिलती है या हमारे मोबाइल से जो भी ऑडियो मिलती है वो पहले ऑडियो बोर्ड पे जाती है। ऑडियो बोर्ड से जो बेस ट्रबल वगैरह वो फिल्टर करके जो भेजती है आवाज़ को, वो वॉल्यूम पे जाती है। वॉल्यूम से जब हमारे एम्पलीफायर सेक्शन पे जाती है। समझ गए दोस्तों। अब मैं आपको बिल्कुल प्रैक्टिकल और लाइव दिखाता हूँ। सबसे पहले हम बोर्ड को खोलते हैं। इससे क्या होता है, इस टेक्नोलॉजी से दोस्तों हमिंग बिल्कुल भी नहीं आती है, बिल्कुल जीरो रहती है, क्योंकि एम्पलीफायर सेक्शन और ऑडियो सेक्शन के बीच में वॉल्यूम होता है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये देखिए ये वाला वायर है एक हमारा, जो सफ़ेद कलर का देख रहे हो, जो सील्ड वायर है हमारा, पूरा सील्ड हुआ है, पूरा पैक है। तो एक वायर हमारा आ रहा है, एक वायर हमारा ऑडियो बोर्ड पे गया हुआ है, देख सकते हो। हमारा जो 3055 में क्या हुआ रहता है जुगाड़ का एम्पलीफायर, उसमें ऑडियो बोर्ड और एम्पलीफायर बोर्ड बिल्कुल जॉइंट रहता है, कंबाइन रहता है, डायरेक्ट रहता है सिस्टम। तो हम क्या करेंगे भाई, जो हमारा ऑडियो बोर्ड है उस पर से जो 3 तार लग के आ रहे हैं लेफ्ट राइट, उसके सीधे आरसी सॉकेट से लाइन दे देंगे, ठीक है जी। ऑडियो बोर्ड पे हमारी ऑडियो आएगी जो भी हम मोबाइल से देंगे, ऑडियो बोर्ड से सीधा हमारे मेन वॉल्यूम पे जाएगी, मेन वॉल्यूम से एम्पलीफायर सेक्शन पे जाएगी। ये होता है इसमें सिस्टम। देखिए ये दे रखा अलग ही, ये दे रखा, देख सकते हैं ना, ये बिल्कुल अलग है। इसका मेन वॉल्यूम से तो कोई कनेक्शन नहीं है। ये तार मैंने अभी हटाए 3 तार, इसका मेन वॉल्यूम से कोई भी कनेक्शन नहीं है। सीधा ऑडियो बोर्ड पे ऑडियो आएगी, ऑडियो बोर्ड से सीधा मेन वॉल्यूम पे, मेन वॉल्यूम से सीधा एम्पलीफायर सेक्शन पे। जैसे हम कह सकते हैं दोस्तों, अगर हमारा डीजे के एम्पलीफायर के अंदर हम कोई ऊपर मिक्सचर रख दें तो उसमें क्या होगा आपका दोस्तों, पहले क्या होगा, आपका मोबाइल देखिए यहाँ पे ऑडियो आ रही है, पहले देख लीजिए अच्छे से, ये देखिए, ठीक है जी, यहाँ पे ऑडियो आ रही है। उसमें क्या होता है, हमारे मोबाइल से मिक्सचर में जाएगी ऑडियो, मिक्सचर से एम्पलीफायर में जाएगी, एम्पलीफायर में वॉल्यूम हो गया और दोस्तों मिक्सचर में भी। तो इस हिसाब से दोस्तों सिस्टम हो गया, उसमें ऐसे काम करता है ये। मतलब ये इसका मिक्सचर बिल्कुल अलग है, उसके बीच में मेन वॉल्यूम आ रहा है। तो अब इसके दोस्तों कनेक्शन बिल्कुल डायरेक्ट दे देंगे। अगर हम मिक्सचर से दोस्तों बड़े डीजे एम्पलीफायर को बजाते हैं दोस्तों, मेन जो बड़ा एम्पलीफायर के अंदर वॉल्यूम होता है उससे भी एक वायर को हम कनेक्शन, मतलब एक तरह से उसमें भी कंट्रोल कर सकते हैं वॉल्यूम, ठीक है। अब इसमें दोस्तों 7 पिन है। सबसे पहली ग्राउंड, आगे की 3 पिनों की, और पीछे की 3 आगे पीछे की 3 पिनों की। तो हम क्या करेंगे, लेफ्ट राइट और ग्राउंड ही तो होता है, तो शुरू के 3 और बीचवा जो आगे की तरफ जो 3 है इनको एक जगह कर देंगे। तो अब ये दोनों 2 पिन बन गई, 3 लेफ्ट 3 राइट और एक ग्राउंड। तो हमारा जो इसमें शील्ड वायर है ये ऑडियो के लिए होता है खास। तो पहले तो हम इसको ग्राउंड कर देते हैं। यहीं पे इसकी जो बॉडी है चारों तरफ, ये यहाँ पे हल्का सा स्केच करेंगे, छोटा पड़ रहा है तार, तो यहाँ पे हम थोड़ी सोल्डिंग जमाएंगे, ठीक है। ये हमने सोल्डिंग जमा दी और यहाँ पे लेफ्ट राइट कोई से में भी लगा सकते हो। तो इससे क्या होगा, 3 पिन हमारी एक चैनल की हो जाएंगी, 3 पिन एक चैनल की हो जाएंगी। जैसे हम पीछे आरसी सॉकेट में लीड लगाएंगे,
और हमारे दोनों चैनल वर्किंग में काम करेंगे। ठीक है जी, अभी आपको दोनों चैनल भी काम करा के दिखाऊंगा। अब दोस्तों इसमें जो हमारे सिंपल आदमी होते हैं दोस्तों, जो हमारे मतलब इनको खास एक्सपर्ट नहीं है एम्पलीफायर के, उसमें वे क्या करते हैं, सीधा मेन वॉल्यूम पे कनेक्शन दे देते आरसी सॉकेट के, वहाँ से कंट्रोल करते। तो उसमें दोस्तों फॉल्ट क्या आता, आपकी बेस और ट्रेबल काम नहीं करती लेकिन वॉल्यूम काम करता, उसमें ये दिक्कत आती। तो इसलिए बनाई मैंने वीडियो, वरना दोस्तों इसको हर कोई कर सकता था, पर लेकिन सीधा वो मेन वॉल्यूम पे कनेक्शन देता ऑडियो के, उससे दिक्कत हो जाती। क्या, सिर्फ मेन वॉल्यूम चलता, उसमें बेस और ट्रबल नहीं चलती। लेकिन अब इसमें बेस और ट्रबल और मेन वॉल्यूम तीनों परफेक्टली, मतलब जैसे एम्पलीफायर रियल में काम करता है पूरा ऐसे ही काम करेगा। तो अब देखिए दोस्तों, मैंने सेट को ऑन किया। अब देखिए मैं आपको इसमें आरसी जो लीड है 2-in-1 हमारी, उसको लगाता हूँ और अभी आपको सॉन्ग प्ले करके अभी दिखाता हूँ। ये देखिए ऑडियो आने लगी ना। अभी आपको बेस ट्रबल दिखाऊंगा, बड़े ध्यान से सुनना दोस्तों। अभी देखिए मैंने सॉन्ग प्ले कर दिया, ये देखिए आवाज़ आ रही होगी आपको, ये देखिए वॉल्यूम। अब बेस ट्रबल दिखाता हूँ, ठीक है, ध्यान देना बिल्कुल। देखिए आवाज़ फुल कर रहा हूँ, देखिए, ये देखिए दोस्तों, यहाँ देखिए ट्रबल, ये बेस। ठीक है जी, ठीक है दोस्तों, आपने देख लिया बेस ट्रबल काम कर रही है एक चैनल पर। अब दूसरे चैनल पे भी आपको दिखाता हूँ। मेरा इसमें मेन मकसद यही था कि हर 30-55 एम्पलीफायर में मेन वॉल्यूम से कनेक्शन नहीं देने होते। हमें ये समझना होता है कि हम ऑडियो कहाँ पे दें। ऑडियो हमारे सबसे पहले ऑडियो सेक्शन पे जाएगी, ऑडियो सेक्शन से तब एम्पलीफायर सेक्शन पे जानी चाहिए। तो इसमें ऑडियो सेक्शन और एम्पलीफायर सेक्शन के बीच में वॉल्यूम लगा है। अगर दोस्तों हम सीधा वॉल्यूम पे कनेक्शन देते तो सीधा वो एम्पलीफायर पे जाती, हमारा ऑडियो बोर्ड से तो कोई मतलब ही नहीं रहता। देखिए दोस्तों, हमारा अब दोनों चैनल परफेक्टली काम कर रहे हैं। ये देखिए आवाज़ ही बढ़ रही घट रही है। और ये देखिए दोस्तों, हमारी जो बेस ट्रबल है वो भी सही तरीके से काम कर रही है। तो हमारा एम्पलीफायर दोनों परफेक्टली वर्किंग में है, मैंने आपको बता दिया। इसमें दोस्तों डायरेक्ट वॉल्यूम पे कनेक्शन नहीं देने, पहले ऑडियो बोर्ड पे ऑडियो आएगी और फिर दोस्तों मेन वॉल्यूम पे जाएगी, फिर दोस्तों अपने अलग चैनल पे जाएगी लेफ्ट राइट। तो इस हिसाब से यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा इसे अलग डिजाइन किया गया, जैसे 44-40 में होता सिस्टम। तो इस तरह से दोस्तों आप कर सकते हो। मैंने ये आपको इजी तरीके से समझा दिया। अगर आपको कोई प्रॉब्लम कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना। वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर कर देना। आज के लिए इतना दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। आप दिन बहुत अच्छा रहे, आप सभी खुश रहें।